दोस्तों नमस्कार, श्री मेर सिंह फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे खांसी कितने प्रकार की होती है। खांसी दो प्रकार की होती है। पहली ड्राई कफ, जिसे हम सूखी खांसी कहते हैं। इस तरह की खांसी में हमें बलगम नहीं आता है। और दूसरी वेट कफ, जिसे हम गीली या मलगम वाली खांसी कहते हैं। आज हम सिर्फ ड्राई कफ सिरप के बारे में जानेंगे। दोस्तों आज मैं आपको कुछ पॉपुलर ब्रांड के कफ सिरप के नाम बताऊंगा, जो आपको किसी भी अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएंगे। जैसे कि मोबिकफ डी, एलेक्स सिरप, चेरी कोप, अस्थाकाइन डीएक्स, जेडेक्स डीएक्स, वेंट्रिल डी, लिंकोटस डीएक्स। इन सभी सिरप में 3 साल्ट हैं। पहला साल्ट डेक्सट्रोमेथार्पन हाइड्रोमाइड 10 mg, दूसरा साल्ट फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg, तीसरा साल्ट क्लोरफेनामिन मिलेट 2 mg। दोस्तों बिना डॉक्टर की सलाह के इन सिरप का यूज ना करें, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज के लिए बनाई गई है।